Dear students, this is my second lecture on adult stem cells. So this is part two. In this, I'm going to tell you common properties of adult stem cells. You know very well that adult stem cells are found in postnatal tissues with differentiated cells in specialized vascular microenvironment, which is also known as NICH. This environment provides the proper signaling so that one type of stem cells are differentiated into one particular specialized cell, mature cell. As the NICH environment changes, the type of maturity achieved by stem cells differs. In liver, they will make liver cells, and in lungs, they will make lung cells, and so on. The complete all the other body parts will be governed by the microenvironment present in the NICH, because each NICH will provide different signaling so that different type of body cells are formed and matured. As for the potency, these are either multipotent or unipotent. I have already told you the difference. Multipotent stem cells make less variety of mature cells, differentiated into less variety of mature adult cells, while unipotent makes only single type of stem cell, that they are more specialized. This is more specialized from pluripotent cells. Pluripotent cells are dedicated to make the all body tissue parts, leaving placenta. Multipotent cells make a certain variety of mature cells, while unipotent cells make single type of adult mature differentiated cells. Likewise, their ability to renew themselves is limited. Here, till now we have heard that stem cells are capable of self renewal, but power is reduced in adult stem cells. They have limited ability to renew themselves, and approximately 50 times they renew themselves, then they age and die. One cell will go on renewing themselves, or identical cells are made till approximately 5 times, then this will age and die. ये अभी तक हमने नहीं देखा था. Embryonic stem cell में ये portion नहीं आया था कि वो age होते हैं और die हो जाते हैं. Now they remain undifferentiated, then they differentiate in all types of cells. अगेन ये ऑल टाइप नहीं कहना चाहिए, ऑर्गन स्पेसिफिक सेल्स बनाते हैं या टिश्यू स्पेसिफिक सेल्स बनाते हैं. अगेन ये लिमिटेड एबिलिटी है. फॉर एग्जांपल एससी फ्रॉम बोन मैरो इज कमिटेड टू सर्टेन लीनेजेस ओनली, पूरी बॉडी के सेल्स नहीं बनाएंगे. फॉर एग्जांपल बोन के और हार्ट के मसल सेल्स बनाएंगे, लेकिन सारे नहीं बनाएंगे. तो स्टेम सेल्स जो है उनकी लिमिटेड एबिलिटी होती है जब वो अडल्ट हो जाते हैं और मल्टीपोटेंट स्टेट में आ जाते हैं. फिर ये देखा गया कि जब तक सो लॉन्ग एज हम उनको ऑब्जर्व करते हैं इन वीवो यानी कि इनसाइड द लिविंग सेल, जब टिश्यू में होते हैं तो उनकी प्रॉपर्टीज ऐसी होती है कि वो कमिटेड होते हैं और कम वैरायटी के सेल्स बना पाते हैं. व्हाइल इफ आर सक्सेसफुली
successful to harvest them, take them in petri dishes, then they can be manipulated to make many more cells. We can change their niche in petri dishes, and they are now, we find that they are now able to make many more types of cells. जो कि वो एक्चुअली टिश्यू में होते हैं, किसी टिश्यू में होते हैं तो ना बनाते हैं। एक और प्रॉपर्टी है कि स्ट्रिक्ट रेगुलेशन ऑफ नंबर ऑफ एएससी इन एन ऑर्गन टिश्यू, ये भी तय होता है कि किस एक ऑर्गन में कितने टिश्यूज हो, ऑर्गन या टिश्यूज में कितने स्टेम सेल्स हो। जैसा कि मैंने कहा कि ये वो एक एक पर्टिकुलर समय के बाद एज हो जाते हैं और डाई हो जाते हैं, तो वो उनकी सेल डेथ होगी, उनकी जगह दूसरे स्टेम सेल्स जो होंगे वो काम करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली जब हम भी, हमारी भी एजिंग होती है तो स्टेम सेल्स के नंबर भी कम होते जाते हैं, क्योंकि फिर सेल्फ रिन्यूअल वाले स्टेम सेल्स भी हमारी बॉडी में कम हो जाते हैं, एंड वी नो दैट वी ऑल डाई आफ्टर, जब हमारी एज आ जाती है तो हम नेचुरल डेथ्स की बात कर रहे हैं, जो कि अपने आप डेथ होती है, और उसमें फिर देखते हैं कि जो रिपेयर की प्रॉपर्टी है हमारी बॉडी में वो कम होती चली जाती है, कोई भी पार्ट डैमेज होता है तो वो फिर से पहले जैसा काम नहीं कर पाता है। तो स्ट्रिक्ट रेगुलेशन है फॉर द नंबर ऑफ एएससी इन इन आवर ऑर्गन एंड टिश्यूज। इनका ओरिजिन कहें, ओरिजिन कहाँ से ये इनिशियली आए हैं, तो हम जानते हैं कि ऑल एएससीज जो है ब्लास्टोसिस्ट के इनर मसल से आए हैं, बट वंस दे मेक एक्टोडर्म, मेसोडर्म एंड एंडोडर्म, फिर उसके बाद से ये, तो ये प्लूरिपोटेंट सेल्स हो गए, यहाँ से जो मिले जर्मिनल लेयर्स बनाने तक वो प्लूरिपोटेंट रहे, फिर ये बन गए तो ये मल्टीपोटेंट हो गए। अब जैसा कि हमने ये भी देखा कि बोन मैरो से बोन भी बन रही है, हार्ट मसल्स भी बन रहे, तो अब हार्ट में जो है वो शायद बोन मैरो से भी सेल्स आएंगे और कहीं और से भी आ जाएंगे, तो इसी तरह से हर ऑर्गन में हर टिश्यू में जो डिफरेंट लेयर्स से मिल के वो एक ऑर्गेनाइजेशन बना है। ऐसा हो सकता है कि उसकी अपर लेयर एक्टोडर्मिक स्टेम सेल से आई हो और कोई दूसरी लेयर जो है मेसोडर्म और एंडोडर्म से आई हो, सो देन इट बिकम्स डिफिकल्ट टू नो कि एग्जैक्ट जो प्रिकर्सर है इनसे पहले उसको, उसका कंट्रीब्यूशन कहाँ से हुआ है, उसका वो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है। नाउ स्टेम सेल्स में प्रोलिफरेशन टाइम लॉन्गर देन ईएससी, लॉन्गर माने टाइम इंटरवल बढ़ जाता है। प्रोलिफरेशन हमने बताया था, एक सेल से जो आइडेंटिकल सेल्स बनते हैं इस प्रोसेस को हम प्रोलिफरेशन कहते हैं। तो ईएससी में अगर 1 मिनट है, तो एग्जांपल के तौर पे बता रही हूँ कि अगर ईएससी में 1 मिनट है, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स 1 मिनट में 4 स्टेम सेल्स नए बना लेते हैं, तो हो सकता है ये 5 मिनट में 4 स्टेम सेल्स बनाए। अडल्ट सेल्स के केस में ये टाइम इंटरवल लॉन्गर, लॉन्ग हो जाता है, ज्यादा हो जाता है। दे रिमेन क्वेश्चेंट, क्वेश्चेंट माने नॉन डिवाइडिंग। जब अडल्ट स्टेम सेल्स किसी ऑर्गन या टिश्यू में है तो वो नॉन डिवाइडिंग, सेल रिन्यूअल का भी प्रोसेस नहीं चल रहा है, वो सिर्फ यहाँ पे पड़े हुए हैं अपने एक नीच में, उनको कोई सिग्नलिंग नहीं हो रही है और वो नॉन डिवाइडिंग पड़े रहते हैं फॉर मेनी इयर्स, बहुत समय तक, बहुत सालों तक पड़े रह सकते हैं। अगर कोई ऐसा ऑर्गन है जहाँ पे जल्दी जल्दी उन लेयर्स की, ये जो स्किन की लेयर्स हैं या टिश्यू की लेयर्स हैं उनमें शेडिंग नहीं हो रही है, इंजरी नहीं हो रही है और उनको रिन्यू करने की जरूरत ही नहीं है, तो वो क्वेश्चन पड़े हुए और नॉन डिवाइडिंग पड़े हुए अंटिल एक्टिवेटेड बाय डिजीज, या यहाँ पे कोई डिजीज हो जाए, कोई पैथोजन आ जाए या किसी तरीका
मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो जाए, तो कोई डिजीज हो जाए उसकी इसकी वजह से, और टिश्यू इंजरी या किसी तरीके से कोई एक्सीडेंट हो जाता है, टिश्यू ही ब्रेक कर गया, तब ये डिवाइडिंग स्टेज में आती, तब उनके नीचे में सिग्नलिंग होती है और फिर वो उस पार्ट के डिफरेंट लेयर्स को बनाती है. देन इन वन टिश्यू मोर देन वन टाइप ऑफ यूनिक ESC प्रेजेंट. एक टिश्यू में, ये मैं पहले भी मैंने आपको बताने की कोशिश की कि हो सकता है ये ESC कहीं और से आया हो, ये ESC कहीं और से आया, कहीं और से आके ये लेयर बनी, कहीं और से आके ये लेयर बनी. तो एक टिश्यू में मोर देन वन टाइप ऑफ यूनिक ESC प्रेजेंट, तो उनके लिए फिर वो आके यहाँ पे निच में रहेंगे क्वेश्चन स्टेट में, और जरूरत पड़ने में बनाएंगे, और ये यहाँ पे दूसरे टाइप के स्टेम सेल्स होंगे, एंड सो ऑन. नॉट ऑल सेल्स आर आइडेंटिकल एंड आर डिफाइंड by the their origin, एक मीजोडर्मिक है, एक एक्टोडर्मिक है, and so on. Then एक चीज और पाई जाती है, which is known as clonal succession. At a given time, only a certain population of cells simultaneously contribute to production of new tissue. एक टाइम पे जैसे quotient, कुछ सेल्स quotient पड़ेंगे और कुछ डिवाइड होके इनकी लेयर्स बना रहे हैं जो यहाँ पे हैं. फॉर एग्जाम्पल लेयर नंबर वन, वन में जो एक निच में है वो क्वेश्चन पड़े हुए, क्योंकि सेकेंड निच के सेल्स जो है वो डिवाइड हो रहे हैं, रिन्यू हो रहे हैं, डिफ्रेंशिएट हो रहे हैं, और ये लेयर बनती जा रही है. तो नॉट ऑल निचेज आर कंट्रीब्यूटेड एट अ पर्टिकुलर टाइम. कोई एक काम कर रही है और कोई दूसरे जो नीचे उनमें सेल्स क्वेश्चन पड़े हुए हैं, नॉन डिवाइडिंग पड़े हुए हैं. फिर क्या होगा जब ये वाले जो एक्टिव सेल्स हैं वो खत्म हो जाते हैं, वो एज होके डाई होने लगते हैं, जो जो काम कर रहे हैं उनको इंचार्ज सेल्स कह दें अगर, तो जब इंचार्ज सेल्स डाई होते हैं तब फिर काम दूसरे नीच में प्रेजेंट दूसरे स्टेम सेल्स का आता है कि ये डिफरेंशिएटेड लेयर अब तुम बताओ. दिस प्रोसेस इज नोन एज क्लोनल सक्सेशन. तो इस तरह से टिश्यू में, चूंकि डेथ का भी प्रोसेस चल रहा है, इनमें भी चल रहा है, तो फिर वो अपने को प्रिजर्व भी करते हैं सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए, नॉन डिवाइडिंग होकर और पार्टली डिवाइडिंग होकर, और वो सारे वन आफ्टर द अनदर वो इसको इस लेयर को बनाते रहेंगे, इसलिए वो प्रोजनी होगी. वो नॉट ऑल सेल्स आर आइडेंटिकल. इस निच के सेकेंड टाइम बना रहे, इस निच के फर्स्ट टाइम बना रहे, तो सारे अलग अलग हो सकते हैं. और अगर इसी निच से दो लेयर्स बन रही हैं, तो आप देखिए कि डिवीजन, सेल डिवीजन भी बताया मैंने, ये ASC है, अडल्ट स्टेम सेल है, उसका जो है एसिमेट्रिक सेल डिवीजन होता है. एसिमेट्रिक सेल डिवीजन माने एक सेल इस तरह का बना तो एक सेल इस तरह का बना. अब ये जो है ये सेल्फ रिन्यूअल के काम करेगा, ये स्टेम सेल ही की तरह बिहेव करेगा, ये प्रोजेनिटर की तरह एक्ट करेगा, जिससे कि इट विल मेक टू फर्दर मोर लीनेजेस. अगर ए एंड बी कह दें तो ये इंचार्ज ब्रांच हो गई और ये आगे रिपेयर कर रही है, ये हम बना रही है, कंट्रीब्यूट कर रही है टिश्यू फॉर्मेशन में, जबकि ये जो है सेल्फ रिन्यूअल पे रुके हुए या ये कोशेंट हो जाएंगे और जरूरत पड़ने पे प्रोजेनिटर और लीनेज ए और बी को कंट्रीब्यूट करेंगे. सो दिस टाइप ऑफ एसिमेट्रिक सेल डिवीजन टेक्स प्लेस इन अडल्ट स्टेम सेल्स. सो दीज आर द स्पेसिफिक properties of all stem cells, adult stem cells. और आगे चल के हम जैसे जैसे इनके examples पढ़ेंगे, उनके niches पढ़ेंगे, इनका organs and tissue में इनका role देखेंगे, वैसे वैसे इनकी अलग अलग specific properties और उनका function, contribution वो सारा हम पढ़ेंगे. इस lecture में इतना ही. So if you liked my lecture, please like it, share it, and subscribe it. Thank you.